हेलो गाइज, मेरा नाम है हिमांशु और मैं लेके आ गया हूँ आप सबके लिए एक और वीडियो। और इस वाली वीडियो में गाइज मैं आपके लिए एक ऐसा प्रोडक्ट लेकर के आया हूँ जो कि आपके कंप्यूटर के स्पीड्स को बिल्कुल ही एक नए लेवल पे लेके जाएगा। आप चाहे कुछ भी कर लें, भले ही i9 प्रोसेसर क्यों नहीं लगा लें, कोई सा भी ग्राफिक कार्ड क्यों नहीं लगा लें, कितने भी फ्रीक्वेंसी की रैम क्यों नहीं यूज कर लें, लेकिन जब तक आपके पास ये नहीं होने वाला है ना, तब तक आपके कंप्यूटर की स्पीड अच्छी हो ही नहीं सकती, बिल्कुल भी नहीं हो सकती। तो ये प्रोडक्ट है क्रूशियल का MX500 2.5 इंच SSD कार्ड 500 GB वाला, जो कि मैंने परचेज किया है। तो मैं आज आपको इसकी अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा, इसे इंस्टॉल करके दिखाऊंगा, इसकी रिव्यू दूंगा और इसके बेंचमार्क्स दिखाऊंगा। लिटरली एनीथिंग एंड एवरीथिंग कवर करने वाला हूं मैं इस वीडियो में, तो बने रहें इस वीडियो के साथ, कहीं भी जाइएगा मत। चलिए शुरू करते हैं। और सबसे पहले हम लोग इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। और इसके अंदर ये कार्टून का एक छोटा सा पीस भी है और उसके अंदर SSD है। पैक्ड है ये। इसे खोलने के लिए यहाँ से 2 जगह कट मार्क्स लगाने होंगे। खोलते हैं तो ये रहा, अंदर से ऐसा है ये, और ये इसके अंदर से इसका मैनुअल, और ये एक ब्रैकेट है, प्लास्टिक का ब्रैकेट है। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे करना है अपने SSD को अपने कैबिनेट में इंस्टॉल। तो उसके लिए सबसे पहले अपने कैबिनेट के सारे पीछे के कनेक्शंस आपको खोल लेने हैं और उसके बाद कैबिनेट को किसी सही सरफेस पे प्लेस करना है जहाँ पे आप उसके साथ काम कर सकें, और उसके पीछे के स्क्रूज खोलने हैं हमें। तो इधर पीछे 2 स्क्रूज हैं, मैंने इन्हें हटा लिया और इसे ओपन करूंगा। और यहाँ पे एक फैन था तो इसका कनेक्शन मैं रिमूव कर लूंगा। और इसको इधर और रख दूंगा। और अब आपको देखना होगा कि कहाँ पे SSD लगाने के लिए इसमें जगह है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है SSD। तो ये जगह मेरे कैबिनेट में दी गई है SSD को इंस्टॉल करने के लिए। उसी तरह आपको अपने कैबिनेट में भी ऐसी कोई जगह खोजनी पड़ेगी। और ये रहा हमारे पास SSD। और SSD जो होती है वो बहुत डेलिकेट चीज़ होती है, इसमें थोड़े से भी स्टैटिक से ये खराब हो सकती है। तो इस प्रोसेस को करने से पहले किसी मेटल के चीज़ को आप टच कर लें, ताकि आपके बॉडी में भी अगर कुछ स्टैटिक है, स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी, तो वो निकल जाए। और उसके बाद आप इस SSD को अपने हाथ में लें और इसके गोल्ड पिंस को हैंड से टच नहीं करना है, नहीं तो उससे भी ये ख़राब हो सकती है। और फिर उसके बाद यहाँ पे 4 स्क्रूज लगाने के लिए जगह है, और यहाँ पे भी आपको दिख रही है 4 स्क्रूज लगाने के लिए जगह। तो इसे हम लोग इस तरह यहाँ लगाना है हमें। और अगर आपके कैबिनेट में ऐसी कोई जगह नहीं है SSD को इंस्टॉल करने के लिए, तो हार्ड ड्राइव लगाने के लिए तो 3.5 इंच का स्लॉट होता ही है। तो उस 3.5 इंच स्लॉट में ही आप अपने SSD को 3.5 इंच टू 2.5 इंच के अडेप्टर को यूज करके लगा सकते हैं। और अब हम लोग करेंगे इसमें कनेक्शंस। तो 2 कनेक्शंस करने हैं हमें। पहला अपना SATA केबल जो कि SSD में से जाएगा मदरबोर्ड में, और दूसरा SSD को हम लोग देंगे पावर सप्लाई, जो कि हमारे पावर सप्लाई यूनिट में से आएगा SSD में। तो आपको ये भी खोजना पड़ेगा। ऐसा आपको एक पिन मिलेगा जो कि आप अपने SSD में लगाएंगे पावर सप्लाई वाले जगह में, और SATA लगाने वाले में SATA लगाएंगे। ये सामने मदरबोर्ड में भी मुझे करने हैं कनेक्शंस। ये पावर सप्लाई तो इसे मिल गया है, पर SATA केबल को कनेक्ट करना होगा मदरबोर्ड में। तो मैंने सोचा आपको थोड़ा क्लोजअप दिखा दूं। ये रहा मेरा SATA केबल, जो सामने जो SATA केबल का पोर्ट है उसमें लग जाएगा।
मेरे SSD में कनेक्शंस हो चुके हैं। तो अब हम लोग इसमें विंडोज़ करेंगे लोड और करेंगे इसको फायर अप। तो अब आप लोग देखो कि एक नॉर्मल हार्ड ड्राइव से विंडोज़ कितनी फास्ट स्पीड से लोड होगा। तो मैं अपना पावर बटन प्रेस कर रहा हूँ। एक नॉर्मल हार्ड ड्राइव में पहले जो है मेरे को बहुत टाइम लगता था विंडोज़ लोड होने में, पर अब आप देखना इसकी स्पीड देखना आप लोग। इतने फास्ट स्पीड से विंडोज़ लोड हो गई। तो यही अंतर है। तो इस वीडियो में मैं आपको ये नहीं बताने वाला कि विंडोज़ कैसे इंस्टॉल करते हैं, क्योंकि वो अपने आप में ही एक काफ़ी एलेबरेट प्रोसेस है। उसका मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, आप वहाँ जाके इसे देख लेना। लेकिन फ़िलहाल हम लोग बात करते हैं इस SSD की। तो क्रूशियल का जो ये MX500 है, माइक्रोन इसे बनाती है। तो काफ़ी अच्छी कंपनी है ये, काफ़ी अच्छे SSDs बनाती हैं। और ये जो एप्लीकेशन है ये आपको इसके साथ मिलता है, इसकी लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो इसे आप ज़रूर इंस्टॉल कर लें और इसमें आपको अपने ड्राइव की सारी डिटेल्स वगैरह पता चल जाएंगी। काफ़ी सारे फीचर्स हैं इसके। आप जो है ड्राइव का सेल्फ टेस्ट भी रन कर सकते हो और काफ़ी सारे डिटेल्स देख सकते हो। और एक बात मैं आपको बता दूं, इसमें 5 साल की वारंटी आपको मिलती है इसके साथ। लेकिन वो सिर्फ 5 साल नहीं होती है, पूरे डिटेल में जब आप जाओगे तो आप देखोगे कि 100 TB की TBH भी मिलती है आपको, यानी टोटल बाइट्स रिटेन। यानी आपने 100 TB से ज़्यादा अगर आप इसमें राइट कर दोगे तो आपकी वारंटी नल हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। जो भी पहले आएगा या तो 5 साल या तो वो 100 TB। और इसमें जो एक फ़ीचर है वो है मोमेंटम कैश। तो ये भी थोड़ा इंपॉर्टेंट है, मैं आपको इसे थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो इनेबल अगर आप करोगे इसे मोमेंटम कैश को, तो ऑब्वियसली आपकी ड्राइव की स्पीड्स थोड़ी सी इंक्रीज़ हो जाएगी। लेकिन अगर आपका रैम इनफ नहीं है, सफिशिएंट नहीं है, तो आप इसे इनेबल मत करो, क्योंकि ये रैम को यूज़ करके और ड्राइव की परफॉर्मेंस को इंक्रीज़ करता है। और उसके साथ साथ अगर आपका पावर सोर्स सही नहीं है, बीच में अगर आपका कभी ऐसा पावर फेलियर हो सकता है, तो भी आप इसे इनेबल मत करो, क्योंकि डाटा लूज़ होने का चांसेस होता है। तो आप देख लो, अगर आपके लिए सूटेबल हो तभी आप इसको ऑन करो। इसलिए मैंने भी ऑन नहीं किया हुआ है। इसमें फॉर्मवेयर अपडेट्स आप देख सकते हो, अगर आए तो आप उसे अपडेट कर लो। और तो कुछ खास बताने लायक नहीं है, बाकी आप कमेंट बॉक्स में पूछ लो अगर आपको कुछ और जानना हो तो अब हम लोग जान लेते हैं इसके बेंचमार्क्स। तो बेंचमार्क्स जानने के लिए जिस एप्लीकेशन का मैं यूज़ कर रहा हूँ वो है ASSSD बेंचमार्क। तो इसके थ्रू ही मैं इसके बेंचमार्क्स निकाल के लाऊंगा। और मैंने इसके बेंचमार्क्स को कंपेयर भी किया है कई दूसरे SSDs से। तो चलिए अब इसके बेंचमार्क्स देखते हैं पहले। तो अब ये हमारे रिज़ल्ट्स हमारे सामने हैं और मैंने इसको कंपेयर करके देखा है और भी कई सारी SSDs से। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपके पास पैसे हैं तो आप ऑब्वियसली सैमसंग के साथ जाओ। सैमसंग का जो ईवो का जो सीरीज़ आता है उसके साथ आप जाओ। लेकिन अगर आपका बजट थोड़ा टाइट है तो उसके बाद सेकंड बेस्ट SSD यही है। और ये इसके बेंचमार्क्स स्क्रीन पे आपके सामने हैं। और अगर पसंद आई हो आपको ये वीडियो तो लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मेरे चैनल को बहुत हेल्प हो जाती है, आपका कुछ नहीं जाएगा, मेरा भला हो जाएगा। और मिलते हैं आपसे अगली बार इन सामने अवतार। गुड बाय गाइस।